भाई रेन कैंपिंग कर रहा हूँ मैं इस टाइम, बाहर बारिश हो रही है, मैं आराम से अपनी गाड़ी के अंदर लेटा हूँ। ये देखो पीछे की साइड में, ये देखो आप बाहर के बिजली भी चमक रही है और तेज बारिश आ रही है। जगह तो मैंने ठीक ही चूज की है वैसे तो अपने अकॉर्डिंग, तो बाकी वेदर का कोई भरोसा नहीं है। देखो तेज बारिश आ रही है बाहर तो यार, बढ़िया से लाइट जला के आराम से लेटा हूँ। इस तरफ देखो कितना तेज तूफान आ रहा है, ये देखो। और मैं हूँ इस टाइम उत्तराखंड में, इस टाइम मैं हूँ चोपटा के पास में, क्योंकि मुझे तुंगनाथ महादेव जी जाने का प्लान है मेरा। कोई पेड़ ना गिरे, एक कोई बादल ना फटे, एक कोई पत्थर ना गिरे, इन तीनों चीजों से सुरक्षित रहना होगा हमें। तो अब मैं बैठ के आराम से एडिटिंग करूंगा, लेकिन फोन मैंने बंद कर दिया। वो वाली वो होती है ना अपने घर में जो मिथ होती है, बेटा फोन बंद कर दो नहीं तो बिजली गिर जाएगी, वो वाला मिथ चल रहा है भाई। लेकिन क्या ही है ना कि कोई पता नहीं है, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट है यार, अकेले हैं, सेफ्टी का, खुद की सेफ्टी का ध्यान तो रखना ही पड़ेगा। बाकी गाड़ी में पूरा रिलैक्स होके आराम से पड़ा। बाहर अच्छा खासा वेदर खराब है, देखो तेज बारिश आ रही है। आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज फॉलो करें। बाय बाय।